Right. Assalamu alaikum and a very good evening to all assembled in this online webinar. I am Fatma Zahra Alvi. And I am here to take the privilege of comparing this live webinar on job hunting and CV writing. And it's our pleasure to welcome you all to this wonderful web program. I request all my audience to be attentive and turn on your videos so that we can start the webinar officially. It is mark of our underlying tradition to invoke the Almighty at the beginning of an important event. Like a great philosopher once said, the function of prayer is not to influence God, but rather to change the nature of the one who prays. Therefore, I would like to call Mr. Ali Reza Sheikh to recite few verses of Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمنت بالله صدق الله العظيم. جزاك الله. We all feel blessed indeed. Before launching the event formally, I would like to acknowledge e-testing service, ETS, who is a prestigious organization started with the initiative to facilitate the individuals all over the Pakistan, conducting their mock test online so that they could know where they stand while preparing for any target, even staying indoors. Besides that, ETS will provide a complete job market to individuals to its official social media platform, from CV preparation up to job interview, providing time-to-time information through page and with the help of online sessions. Currently, ETS is led by its founding members, who are Mr. Ali Reza Sheikh, Mr. Subhan Mangi, Mr. Malik Afar, and its directors are Ms. Sarkar Rajput and Ms. Aisha Ansari. That is indeed a wonderful contribution towards Pakistan and its youth. Ladies and gentlemen, I am really privileged to introduce our notable orator, Mr. Masroor Ali Sumro, currently serving as a full-time management faculty member at Sakhar IVA University, with having a keen area of interest in time, stress, conflict, change, and attitude management. Being a faculty member in management sciences, he also focuses on leadership, decision-making, and behavior modeling. So, before we begin, all our participants are requested to keep your mics and videos turned off. During the entire session, we will have a question answer sessions at the end in which you can raise your hands and the host will give you the opportunity to ask your questions. So now, without further delay, we will hand over the control to our most esteemed speaker, Mr. Masroor Sumro. Sir, the floor is yours. Assalamu alaikum, everyone. How are you guys? So I thank the ATS for giving me this opportunity to talk with you all. Well, all those students who belong to Sakhar IVA University must be knowing me. I am Masroor, faculty member of Human Resource Management. So job hunting and the CV writing are the basic things that every business student as well as every individual must know. They must have this opportunity. They must have this skill, how to write and how to go for hunting a job. It's one of the important skill that every individual must learn. And specifically, if we are talking about the students who are studying in business degrees, they must have this skill. It's the utmost need of the time. Well, let me share with you a slide here first, then we shall be continue about the CV writing. Is that fine now? Is it shared? Yes, sir. Okay, thank you. Yes, sir. Fine. So,
coming towards CV writing, should I be speaking in English or will it be fine if I go with the Urdu and English together? Sir, because I'm comfortable with English as well. So both languages will be fine. Yeah, the agenda for the day, what we are going to cover today or in today's workshop or webinar, whatever you say. So we shall be talking about what is CV, what's the difference between a CV and a resume, and at what stage you are going to design a CV or a resume. Okay, we shall be talking about the importance of the CV. Well, it's not that much important, but yet it's important to know the importance of the CV. We shall be talking about the elements or the components of a CV. What are the necessary components that has to be there in a CV or a resume? We shall be talking about the formats and style. What are the various different formats? I shall be showing you different, rather I should say that I will be sharing with you different formats and styles of CV so that you can incorporate, you can write your CVs on those formats. At the end, I will be actually giving you little minor more details to sum up all this agenda for the day today. And at the end, we shall be having a question answer session. Okay, so proceeding, most of you must be confused, or rather I should say most of you will be curious to know what is CV or a resume. Well, to cut the long story short, CV is basically a very long document. Most it can be of 2 to 3 pages to 20 to 30 pages. It can be of 50 pages, whereas a resume is a one pager. It talks about only basic things. What are your qualifications? What is your career objective? What are your basic achievement and skills? So resume are for the junior people, those who are coming, those who are new into the market. Therefore, they need to design a resume. Whereas a CV is for a professional. If you are a professional, you have to design a CV. Saifan, now here question arises, who are the professionals? Who am I referring as professional? Professionals are those who are actually having an experience of 2 to 3 years or more than 3 years. So they have been working in the industry. Therefore, they are carrying with themselves a number of experience, a number of years in experience. Whereas when I am talking to you as a student, well, those who are students, they are not still professionals. Therefore, they are going to design for themselves resume. Okay, moving forward, what are the necessary things that has to be there? What is a resume? Well, if I am going to define resume, it's a short summary of your education, your work experience, your awards and achievements. Nothing else. This is all about resume or a CV. Well, why it is needed? It is a basic marketing tool to win a job. Rather, I should say not a job, it's going to help you to win a job interview. CV is not for the job, it is for winning an interview. CV aapko job interviews tak pahunchayegi. Baki interview mein aapko kis tarah se baat karni hai, how you are going to talk in interview, it's up to you, it's up to your communication skills. Whereas jab tak aap interview mein nahi pahunche hain, tab tak CV aapko represent kar rahi hoti hai. Therefore, resume or a CV is basically your representative who is actually representing you in your absence. Moving forward, why it is needed? As I told you, one clear objective is to win an interview. The basic objective of every CV or every resume is to get you at the interview, our interview room, so that you can prove yourself whatever is written in the interview. So whatever is written in the job, your CV or a resume, so you can defend yourself there. Okay, the basic purpose, as I have already told you, the purpose of the resume is to get an interview, not to get the job. The first thing's important is this, the basic purpose of resume or a CV is to get an interview, not the job. So you should be clear about this thing. Moving forward, now what are the various things that actually includes in a CV? It actually tells you where are you at the moment, CV. The covering letter is basically a short summary of overall of your overall career so far.
whatever have your been achievements, whatever your achievements have been, whatever your qualification have been till date. So cover letter actually summarizes your entire CV into one or two paragraphs. Okay, what's the difference between a CV and application form? Okay, that whenever we actually apply for an e-job, we have to either apply through a CV or through an application form. Okay, say for instance, if you are living in some far-flung area, और वहां तक आपको एप्लीकेशन फॉर्म नहीं मिल पा रहा, तो इन दैट केस आप लोग क्या करते थे, व्हाट वाज द बेसिक फिलॉसफी, भाई यू कैन सेंड सीवी, सो देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन एप्लीकेशन फॉर्म और अ सीवी. ओके, वेयर इज अ कवरिंग लेटर इज अ सिंपल समरी. द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑल दीज थ्री इंस्ट्रूमेंट्स इज टू गेट यू एन इंटरव्यू मीटिंग, एंड द इंटरव्यू विल डिसाइड वेयर यू आर, यू वॉन्ट टू बी, or where you want to go, or where you will be in your future. I hope it's clear now. Okay, ji. No CV, no job. Be the first to learn how to write a CV. You better learn. Most of you have been writing your CVs till date. In fact, most of you must be having a CV, but you don't know which format is good. You must be copying your seniors, okay, ji. आप में से काफ़ी सारे लोगों ने सीनियर से सीवीज उधार ली होंगी और उसी को मॉडिफाई किया होगा, सिर्फ नाम चेंज किया होगा, नथिंग एल्स, परसेंटेज एंड डिग्रीज आर सी जी पी आप लोगों ने चेंज की होगी एंड नथिंग एल्स. वेल इट्स द प्रॉब्लम अकर्स हियर व्हेन यू एक्चुअली गो इनटू द इंटरव्यू एंड यू डोंट नो व्हाट्स देयर इन द सीवी एंड द क्वेश्चंस आर आस्क्ड फ्रॉम द सीवी. देयरफॉर द वेरी फर्स्ट एंड इम्पॉर्टेंट थिंग इज टू राइट योर सीवी बाय योर ओन सेल्फ. You are not supposed to modify anyone else's CV. If you are doing it, you are doing it a blunder. Okay, ji. Moving forward, the components of a CV. Ek CV ke andar kya kya cheezein hoti hain? The very first thing is the personal data. Okay, ji. It is overall your personal data. Who are you? Where you belong? What is your permanent address? What is your contact details? Okay. Then comes the objective. Objective is actually telling us or tells the interviewer where you want to be, why you want to join this job, what's so special in you, why should we hire you. So you are actually telling the interviewer or the company in which you are applying or on in that company in which you are sending your CV. So you have to tell your objective. What do you want to achieve in your life or in your professional career? Then moving forward, if you have any employment history, आपके केस में if you are a fresher, if you are a student, आपके केस में employment history नहीं है, आपके पास experience obviously नहीं होगा, अगर है तो कौन सा होगा, that is your academic experiences, आपने कोई project head किया है, अगर आपने किसी society को join किया है, आपकी society में कोई आपने you have worked as an executive in any society, you have worked as general secretary for CISC, SIBA CISC committees or anything else, so your that experience actually comes under the heading of employment history. Whereas if it comes to me as a professional, for me, my employment experience will be कि भाई where मैंने कहाँ कहाँ पे अभी तक टिल डेट काम किया है, पिछले लास्ट 10 साल से आई हैव बीन वर्किंग समवेयर, देयरफॉर फॉर लास्ट 6 इयर्स आई हैव बीन सर्विंग इन सखर आईबी यूनिवर्सिटी एज अ फैकल्टी फॉर ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. तो उन 6 सालों में मैं किन किन पोजीशंस पे मैंने सर्व किया है, आई हैव सर्वड एज अ लेक्चरर सखर आईबी यूनिवर्सिटी इन एचआरएम, आई हैव ऑल्सो सर्वड एज कोऑर्डिनेटर ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, आई हैव सर्वड एज प्रोग्राम मैनेजर फॉर बीबीए प्रोग्राम, सो दीज आर माई वर्क एक्सपीरियंसेस. So that is my employment history. Moving forward, the fourth thing is your educational history. आपके पास कौन कौन सी degrees हैं, आपकी qualification क्या है, आपकी हर एक degree में क्या percentage है, what's your CGPA? Okay, when you actually completed your certain degree, when did you completed your matric, intermediate, BBA or MBA, whatever the degree is. Okay, then moving forward, your skill area. Okay. When I am saying skill area, when actually Fatma was introducing me, she was actually telling you my skills, decision making skills, conflict management, stress management, these are my skills where I am expert. CV designing or CV conducting
workshops on CV designing and how to job hunt a job. These are basically my skills. Therefore, in end, you people must be having all these skills. You have to think about those skills in your mind before writing your CV. Moving forward, you must have participated in various different competitions at Sakurai Bee University or somewhere else, wherever you belong, whatever university you have been studying, or whatever certifications. Okay, certifications can be of any workshop. It can be any certification in computer science, a diploma in computer science, any diploma in business administration, any diploma in technical education. So all these degrees are referred as certificates. Or if you have attended, say for instance, if you people are attending this workshop, you are actually going to call yourself that you have attended a workshop or a webinar on CV designing and job hunting. Therefore, you must write it in your CV that you have been the part or you have participated in a webinar on CV designing and job hunting. So these things are referred as your certificates. Okay, at the end of the CV, generally we have references. References are the people who actually recognizes you or acknowledges you. Say for instance, if I am applying at Sakurai Bee University, so do you have any reference at Sakurai Bee University? Any person who actually knows you or acknowledges you, your degrees, your qualification. So these are the basic components that every CV actually includes. Moving forward, this is a general template that actually shows ki bhai kaun si cheeze kahan pe nazar aati hain, your resume. Okay, ji. So generally, if I may, so objective is a basically short statement, one liner bhi ho sakti hai, two liner bhi ho sakti hai, three liner, maximum three lines hoti hai, isse zyada aap log nahi likhenge. Okay, ji. Contact information mein aapka naam aata hai. We shall be talking about all these things in detail in later slides. For now, I just tell you ki kaun si cheeze kahan pe aati hain. Okay, ji. So after objectives, there comes education or qualification. Okay, ji. After qualification, there comes your experience on the third or fourth stage, and honors and activities at the end, and the things are designed in such a way. Okay, there are two formats or two styles. The one CV, if you are writing a resume, if you are a newer or you are a fresher, your CV must be in chronological order. So starting with the most common, the most recent job, aap abhi jo job kar rahe hain usse start karte hain, ya recently jo bhi aapki qualification aapne recently li hai. Misal ke taur pe meri recently education kaun si thi, I did my MS in 2011, so uske baad maine koi bhi degree nahi li. Therefore mere liye recent wahi rahi, bhai MS maine 2011 mein ki hai, to ये 9 साल या 10 साल का जो भी गैप है, इट डजंट मेक एनी डिफरेंस. मेरे लिए रिसेंट वही है. उसके बाद अगर मैंने कोई और क्वालिफिकेशन लूंगा तो वो मेरे लिए रिसेंट हो जाएगी. देयरफॉर स्टार्टिंग विद द मोस्ट रिसेंट डिग्री और मोस्ट रिसेंट जॉब एक्सपीरियंस. ओके जी, एंड दैट इज व्हाट इट एक्चुअली टेल्स यू. यू हैव टू लिस्ट डाउन योर एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर स्टार्टिंग विद द मोस्ट रिसेंट. डेमोंस्ट्रेट्स अ स्टेडी एम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड. आपका पूरा रिकॉर्ड आता है कि पहले आपने ये जॉब की थी, उसके बाद ये जॉब की थी. अगर बीच में जॉबलेस हो गए थे तो वो जॉबलेस यहाँ पे सवाल क्रिएट हो सकता है कि भाई आप 3 महीने बीच में फारिग रहे हैं तो कहाँ पे थे. सो आपका क्रोनोलॉजिकल सीवी जो होता है वो हमें गैप्स भी ढूंढ के देता है. इफ आई एम सेइंग आई एम इन इंटरव्यू, में आपका इंटरव्यू कंडक्ट कर रहा हूँ, तो मुझे आपका सीवी एकदम से सवाल खुद ही बना के दे देगा कि भाई ये बंदा 3 महीने के लिए जॉबलेस था तो कहाँ पे था, जॉबलेस था तो क्यों था. क्वेश्चन रेज आराम से हो सकते हैं. मूविंग फॉरवर्ड, द अनदर स्टाइल इज रेफर्ड एज फंक्शनल सीवी. ओके, द फंक्शनल सीवी इज मोस्टली रेफर्ड आर रेकमेंडेड फॉर प्रोफेशनल्स, दोज हु आर ऑलरेडी वर्किंग समवेयर फॉर लास्ट 2 to 3 years और 5 years और 10 years. सो हियर employment, your education is not important. Here your skill set is more important, your area of expertise are more important, your functional areas are more important. Therefore you actually highlight your skills and accomplishments versus dates. Dates ke sath aap log ye cheeze show karte hain. People who had many jobs
and those who have this habit of changing careers again and again. अगर आप जॉब्स बार बार चेंज करते हैं, एक साल में आपने 3-4 जॉब्स चेंज कर ली हैं, तो आपके लिए रेकमेंडेड ये होता है कि भाई आपको डेट्स मेंशन नहीं करनी है, बस ये बता दें आपने कौन सी जॉब्स की थी. इज गोइंग रॉन्ग, एवरीथिंग फाइन, ऑडिबल गाइस, एनीबॉडी देयर? यस सर, यस सर, ओके सर. आई होप आई एम नॉट बोरिंग यू गाइस because it's for the first time I am conducting a webinar. Generally this type of a workshop is hands-on practice. I ask my students to write the CV within the class. So webinar is a different kind of an approach towards this workshop. I hope this will be a good help for you people. Okay, moving forward towards the elements. What are the basic elements of a CV, of an appropriate CV? Okay, every CV or every resume actually includes your name and contact information. Okay, ये चीज़ें फिर लिखने का स्टाइल भी आपको मुझे बताना है कि किस तरह से लिखी जाती हैं. Okay, मैं वन बाय वन चीज़ों की तरफ जाऊँगा, पर फिलहाल मैं आपको सिर्फ चीज़ें बेसिक लेवल पे बता रहा हूँ. Okay, ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव किस तरह लिखना है, आई एम गोइंग टू टेल यू वाट आर द वेरियस डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स, आपको किस तरह से लिखने हैं और कौन सी चीज़ें नहीं लिखनी है ऑब्जेक्टिव में. Work history, experience and education, certifications, diplomas, trainings and workshops. So these are the basic elements that actually every CV or every resume contains. Moving forward, now here is a very big and well detailed elements. Okay, now here are basic few things. The career summary or executive summary, in dono mein kya farak hota hai? What's the difference between the two? Okay, ji, if you are a professional, you have been serving in market for last 3 to 4 years, you have switched various different jobs. Therefore, ab aap professional ban chuke hain, therefore aapki ek career summary banegi. Career summary hoti kya hai? Ye zyada se zyada 4 se 5 lineon ki ek summary hoti hai jo batata hai ki bhai aapne kahan kahan pe job ki hai. ठीक है जी, इसको एग्जेक्टिव इसलिए कहा जाता है बिकॉज आप लोग अब एग्जेक्टिव आ गए हैं, एग्जेक्टिव कैडर में लाए करते हैं. यू आर अ प्रोफेशनल, देयरफॉर इट्स एन एग्जेक्टिव समरी. यू आर एन एग्जेक्टिव, देयरफॉर एग्जेक्टिव इज एक्चुअली डिफाइनिंग हिज ओवरऑल वर्क हिस्ट्री के भाई लास्ट पिछले 10 साल से मैं या पिछले 5 साल से मैंने कहाँ कहाँ पे क्या क्या चीज़ें की हैं. और ये काम सिर्फ आपको 4 से 5 लाइनों में लिखना होता है, ओवरऑल अपने करियर को बताना होता है. ये किस तरह होगा मैं आपको बताऊँगा, ठीक है, मैं दिखा देता हूँ. बट फॉर नाउ let me just sum up all these things. Okay ji, some people write career objective and some people write career profile. Okay, there is a difference between the two. Objective is again for the junior people, the people like you, those who are students or those who are freshers who are starting at the moment. And the profile is basically it tells you how well furnished or well furnished or finished or experienced professional you are. Once you become professional, once you have or require or acquire different types of skills, then you will set or design a different career objective for yourself. And then that objective will be referred as career profile. Okay, then comes the third point that every CV includes. याद रहे ये जो चीज़ें मैंने जिस लाइन जिस सीक्वेंस में लिखी हुई है इसी सीक्वेंस में आपको रखना है, ऊपर नीचे चीज़ें नहीं करनी है. ओके, अगर करनी है तो मैं बताता हूँ कि भाई वर्क एक्सपीरियंस कहाँ पे पहले आएगा और जॉब क्वालिफिकेशन और एजुकेशन कहाँ पे पहले आएगी. ठीक है जी, सो अगर आप प्रोफेशनल हैं तो प्रोफेशनल्स के लिए आपका जो स्किल सेट होता है ना वो इम्पोर्टेंट होता है. देयरफॉर आप लोग एक्सपीरियंस जॉब ऑब्जेक्टिव के फौरन बाद एक्सपीरियंस शो करते हैं कि भाई आपने कहाँ कहाँ पे किन किन पोजीशंस पे काम किया है, बिकॉज यहाँ पे क्वालिफिकेशन अब इम्पोर्टेंट नहीं है. आपका जो करियर प्रोफाइल है किस कंपनी में काम किया, जितनी बड़ी कंपनी होगी वो दूसरी कंपनी को अट्रैक्ट करेगी, भाई ये बंदा स्विगी में काम करके आया है, देयरफॉर इसके पास थोड़ा बहुत सेट एक्सपीरियंस एक्सपोजर होगा. बट इन योर केस, आपके केस में क्या होगा, क्वालिफिकेशन इज मोर इम्पॉर्टेंट. आपने आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आप किस यूनिवर्सिटी से कोई स्पेसिफिक डिग्री लेके आ रहे हैं, तो फॉर यू पीपल आपके थर्ड नंबर पे जो होगा वो एजुकेशन या क्वालिफिकेशन आएगा. ओके, मैंने यहाँ पे 3 वर्ड्स लिखे हुए हैं, एजुकेशन, क्वालिफिकेशन एंड स्कॉलिस्टिक. इन तीनों में फ़र्क है, कब कहाँ कौन सा यूज़ करना है.
अगर आपके पास कोई प्रोफेशनल डिग्री नहीं है, प्रोफेशनल डिग्री हम किसे बोलते हैं, मिसाल के तौर पे आपने इंजीनियरिंग की हुई है, आपने कंप्यूटर साइंस में BAS किया हुआ है या MS किया हुआ है, अगर आपने BBA MBA किया हुआ है, अगर आपने SCCA किया हुआ है, तो वो चीज़ें आपकी क्या आती हैं, क्वालिफिकेशन में आती हैं। आपने डॉक्टरेट, यू आर अ डॉक्टर, मेडिकल डॉक्टर हैं, तो वो भी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है। आप इंजीनियर हैं तो भी आप प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन में लाए करते हैं, तो वहाँ पर आप क्वालिफिकेशन लिखेंगे। एजुकेशन कहाँ पर लिखा जाता है, मिसाल के तौर पर जो लोग आर्ट्स से बिलोंग करते हैं ना, आपने BA किया हुआ है, BA इन पाकिस्तान स्टडी, BA इन इकोनॉमिक्स, तो आपके केस में क्या होगा, क्वालिफिकेशन है एजुकेशन होगा, ठीक है, आपको एजुकेशन लिखना है, नॉट क्वालिफिकेशन। ओके, स्कॉलिस्टिक क्या होता है, स्कॉलिस्टिक होता है जो स्कॉलरली पीपल होते हैं। मिसाल के तौर पे मैंने MS किया हुआ है, तो MS क्या होता है, MS लीड्स टू टूवर्ड्स PhD या MPhil लीड्स टू PhD, देयरफॉर अल्टीमेटली हम लोग एक स्कॉलरली लेवल पे आ गए हैं कि भाई इसके फौरन बाद जो डिग्री होगी वो PhD होगी, वो हम लोग खुद को फिर कहते हैं वो यार रिसर्च फेलो। तो इन दैट केस मेरे, अगर मैं CV लिखूंगा तो या तो क्वालिफिकेशन लिखूंगा या फिर मैं इसको स्टिक लिखूंगा कि मैं स्कॉलरली बंदा हूँ, मुझे स्कॉलर के तौर पे काम करना है, देयरफॉर मेरे पास स्कॉलरस्टिक होंगी, ठीक है जी। मूविंग फॉरवर्ड, ओके, अब पांचवी जगह पे आता है रिसर्च पब्लिकेशंस। ये सब लोगों के नहीं होते हैं, जो चीज़ आपके साथ, आपके प्रोफाइल के साथ मैच होती है वो चीज़ आप अपनी CV में या रिज्यूमे में ऐड करेंगे, जो चीज़ नहीं आती है उस चीज़ को आप निकाल देंगे, ठीक है। अब मेरे केस में क्या है, मैं एक रिसर्च फैकल्टी मेंबर हूँ, देयरफॉर रिसर्च इज माय पार्ट ऑफ द जॉब, मुझे करनी ही करनी है। पर व्हाट अबाउट यू पीपल, आप लोगों के बारे में क्या, आप लोगों ने न्यूज़पेपर में कुछ लिखा है, किसी बिजनेस मैगजीन में कुछ लिखा था, तो वो चीज़ भी क्या है, पब्लिकेशन में आती है, पर वो क्या होगी, प्रोफेशनल पब्लिकेशन होगी, रिसर्च पब्लिकेशन नहीं होगी, याद रहे। सो रिसर्च जो होती है वो आपकी अकेडमिया के अंदर होती है, हम लोग अकेडमिया में काम करते हैं, जो फैकल्टी मेंबर्स होते हैं वो रिसर्च पब्लिकेशंस करते हैं। ओके, आपके केस में क्या होगी, प्रोफेशनल पब्लिकेशन होगी। तो यहाँ पे अगर आपने कोई पब्लिश किया है, कोई आर्टिकल लिखा है न्यूज़पेपर में या करंट अफेयर्स मैगजीन में या किसी और चीज़ में या किसी बिजनेस मैगजीन में या किसी साइंस एंड टेक में कोई आपने पब्लिकेशन या ब्लॉग्स लिखते हो, तो वो चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन करोगे, भाई मैंने ये ब्लॉग्स लिखे हैं और इतने फेमस हैं, ठीक है जी। उसके बाद अगर आपकी ये चीज़ें नहीं हैं तो आप इसको ओमिट कर देंगे, लिखना ज़रूरी नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद आता है भाई डिग्री क्वालिफिकेशन के फौरन बाद आते हैं डिप्लोमास। ओके, आपने कोई डिप्लोमा किया हुआ है, आजकल डिप्लोमास का दौर है, काफ़ी सारे लोग डिप्लोमा कर लेते हैं, कोई डिप्लोमा इन ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग कर लेता है, कोई डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कर लेता है, कोई डिप्लोमा इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन कर लेता है। सो एवरीबडी इज फॉलोइंग और डूइंग द डिप्लोमास, ठीक है जी। तो आप यहाँ पर डिप्लोमा मेंशन कर सकते हो, आपकी लेवल पर डिप्लोमास बहुत ज़्यादा होते हैं, सिंस यू पीपल आर फ्रेशर्स, सो आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, तो एक्सपीरियंस की जगह पे आप क्या लिखेंगे, तो इस तरह से आपको हेडिंग्स क्रिएट करनी है। नॉर्मली मैंने काफ़ी सारे यंगस्टर्स की CVs देखी हैं, वो एक पूरा पेज भी नहीं होता, आधे पेज पे उनकी CV ख़त्म होती हो जाती है, उनके पास कुछ नहीं होता CV में के अंदर लिखने के लिए। सो CV को किस तरह से भरना है, या एक पूरा पेज किस तरह से लगे कि बंदे आइए कुछ लिखा हुआ है, खाली CV सेंड नहीं करनी होती, ठीक है जी। उसके बाद आते हैं भाई प्रोफेशनल और अकेडमिक सर्टिफिकेशंस। प्रोफेशनल हमारी, अब जैसे हम लोग हैं वो यार प्रोफेशनल्स, आप लोग भी इंशाल्लाह, अल्लाह करेगा आप लोग अच्छी अच्छी पोजीशंस पे जाएंगे। सो आप लोग जब प्रोफेशनल्स बनेंगे तो आपको ऑब्वियसली ऑर्गेनाइजेशन अपनी जो जिस कंपनी में जाओगे वो कंपनी आपको पहले ट्रेनिंग्स कराती है, मुख्तलिफ जगहों पे सेंड करती है, मुख्तलिफ जैसे हम लोग जाते हैं लम्स चले गए, कभी IBA कराची चले गए, तो हमने डिफरेंट तरह की सर्टिफिकेशन लेते रहते हैं। ओके, इसके अलावा भी वो सारी प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, जैसे स्कूल ऑफ लीडरशिप हो गया, तो मुख्तलिफ तरह के क्या कराते हैं, सर्टिफिकेशन कराते हैं। ये आपने कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड कर ली यंगस्तान वगैरह, तो वो भी आपका सर्टिफिकेशन मिल जाता है। उसके अलावा आपने यूनिवर्सिटी के अंदर कुछ वर्कशॉप्स अटेंड किए थे, जैसे ये वर्कशॉप एट द मोमेंट अभी अटेंड कर रहे हो, तो इसका भी सर्टिफिकेट हो सकता है। ओके, डिपेंड्स के ETS वाले आपको वो प्रोवाइड करते हैं नहीं करते हैं। ओके जी, मूविंग फॉरवर्ड, उसके बाद आते हैं भाई सर्टिफिकेशंस के फौरन बाद, डिप्लोमास के फौरन बाद आता है सर्टिफिकेशंस। उसके बाद लेस इंपॉर्टेंट कौन सी चीज़ें होती हैं, प्रोफेशनल और अकेडमिक ट्रेनिंग्स और वर्कशॉप्स।
और वेबिनार्स ऑब्लिक आप लग रख सकते हो, वेबिनार भी अटेंड कर रहे हो तो वो भी एक वर्कशॉप का ही कॉन्सेप्ट होता है। ओके जी, तो प्रोफेशनल और एकेडमिक ट्रेनिंग्स एंड वेबिनार्स और वर्कशॉप्स जो होते हैं उसके भी सर्टिफिकेट्स मिलते हैं। अगर नहीं भी मिलते हैं तो आपने अटेंड किया है उसका प्रूफ क्या है कि आपके पास ये रिकॉर्डिंग होगी तो आप लोग किसी के बंदा कोई आपके पास नॉलेज आ जाएगी, तो आप फिर भी एक सीवी के अंदर एक लाइन ऐड कर सकते हो दैट यू हैव अटेंडेड अ वर्कशॉप और अ वेबिनार ऑन सच एंड सच टॉपिक, जो भी आपका टॉपिक हो। जैसे आज के हमारे इस वेबिनार का नाम जो है वो क्या है, जॉब हंटिंग एंड सीवी डिजाइनिंग। सो आप लोग ये अपनी सीवी में एक लाइन ऐड कर सकते हो अंडर द हेडिंग क्या, ये जो आपकी 8th हेडिंग है अकेडमिक ट्रेनिंग और वर्कशॉप और वेबिनार के नाम से, जो भी आप लोग लिखें वो आपकी मर्जी है जो भी लिखें, पर ये प्रोफेशनल पीछे या अकेडमिक आपको रखना होता है। आपकी लेवल पे ये जो आपका है वर्कशॉप अभी जो हो रहा है ये आपका प्रोफेशनल है, ठीक है, आपको प्रोफेशनलिज्म सिखाया जा रहा है कि सीवी किस तरह से डिज़ाइन की होती है। तो प्रोफेशनल वेबिनार के नाम से आप हेडिंग बना के ये चीज़ लिख सकते हो। उसके बाद आते हैं भाई जो प्रोफेशनल्स होते हैं, डिग्री काफ़ी नहीं होती है जब आप इंडस्ट्री में जाते हो, फिर BBA या MBA इज़ नॉट एनी मोर इम्पॉर्टेंट। आपको क्या चीज़ अपडेट रखती है वो होती हैं आपकी सर्टिफिकेशंस, दूसरी होती हैं मेंबरशिप्स। आपने कुछ प्रोफेशनल बॉडीज में मेंबरशिप ली हुई है, अगर ली हुई है तो कौन सी प्रोफेशनल बॉडीज में ली हुई है। अब मिसाल के तौर पे मैं एक HR प्रोफेशनल हूँ तो हमारे यहाँ क्या होते हैं SHRM के नाम से एक प्रोफेशनल बॉडी है जो हमें सर्टिफाई करती है दैट वी आर प्रोफेशनली सर्टिफाइड HR प्रोफेशनल्स, therefore मेरे पास वो एक मेंबरशिप है। उसके अलावा और कोई मेंबरशिप, जैसे जैसे आप अंदर प्रोफेशनल बनते जाओगे इंडस्ट्री में जाओगे वैसे वैसे आपको डिफरेंट प्रोफेशनल मेंबरशिप्स की ज़रूरत पड़ती है इन ऑर्डर टू वैलिडेट योर क्वालिफिकेशन योर स्किल सेट, ठीक है जी। मूविंग फॉरवर्ड द 10th पॉइंट इज प्रोफेशनल और अकेडमिक अचीवमेंट्स। आपने एम्प्लॉय ऑफ द मंथ बन गए या आपकी लेवल पे स्टूडेंट और रिफ्रेशर की लेवल पे आप गोल्ड मेडलिस्ट हो, सिल्वर मेडलिस्ट हो, आपने स्कॉलरशिप कोई अचीव कर ली है, USAID की स्कॉलरशिप अचीव कर ली है। यहाँ पे एक और चीज़ याद रहे, याद रखिएगा भाई आपको करना क्या है। ओके, समवन इज एक्चुअली आस्किंग मी समथिंग, जस्ट अ मिनट। ओके, सो प्रोफेशनल अकेडमिक्स, यहाँ पे आप लोग सिंध अडोनमेंट जो होता है ना वो शो कर देते हो प्रोफेशनल अचीवमेंट्स में या अकेडमिक अचीवमेंट्स में। प्लीज़ ये मत कीजिएगा काइंडली, अगर आप ये इस तरह से कोई चीज़ कर रहे हो तो वो गलत कर रहे हो, ठीक है, बिकॉज आपकी जो सिंध अडोनमेंट वाली स्कॉलरशिप होती है वो खैरात होती है, वो अचीवमेंट नहीं है, वो आप गरीब हैं इसलिए हम आपको स्कॉलरशिप दे रहे हैं, ठीक है, स्कॉलरशिप भी नहीं खैर एड दे रहे हैं। एड क्या होती है, खैरात होती है। USAID वाली स्कॉलरशिप ले ली तो वो क्या होता है, वो CGPA मेंटेन करनी होती है 3.5 के, अगर आप 3.5 मेंटेन करते हो तो आपको USAID वाली स्कॉलरशिप मिलती है, पर सिंध एंडोनमेंट तो होती बेचारे गरीब लोगों के लिए है, तो वो चीज़ काइंडली मेंशन मत कीजिएगा CV के अंदर। ओके, मूविंग फॉरवर्ड, अकेडमिक प्रोजेक्ट्स भी होते हैं, प्रोफेशनल प्रोजेक्ट्स भी होते हैं। अगर आप प्रोफेशनल बन गए हैं, आप जैसे हम लोग हैं वो याद फैकल्टी मेम्बर्स फॉर सक्कर आईबी यूनिवर्सिटी, तो हम लोग भी बहुत सारे 50 तरह के डिफरेंट काम होते हैं IBA के अंदर, तो हम लोग डिफरेंट तरह की प्रेजेंटेशंस भी करते रहते हैं जिसमें VC साहब, आपके जो भी डायरेक्टर्स वगैरह रजिस्ट्रार साहब होते हैं वो बैठे होते हैं, उनको हम लोग ये प्रोजेक्ट्स एंड प्रेजेंटेशंस देते हैं। सेम गोज आपकी लेवल पे हर सेमेस्टर में आप प्रोजेक्ट्स भी बनाते हो और प्रेजेंटेशंस भी बनाते हो। ये चीज़ मेंशन करना ज़रूरी होती है CV में कि आपने कौन कौन से प्रोजेक्ट्स किए हैं। इसके फ़ायदा ये होता है कि जब आप CV आपके इंटरव्यूअर के पास जाएगी तो इंटरव्यू आपसे सवाल पूछ सकता है, अच्छा भाई वो जो प्रोजेक्ट आपने किया था मार्केटिंग के ऊपर तो उसमें क्या चीज़ थी, आपने क्या किया, आपने टीम, आपने कहीं पे लिखा है यू आर द टीम प्लेयर तो एकदम से पता चल जाता है, या कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट कहीं पे लिख लिया तो आपसे फिर सवाल पूछे जाते हैं, अच्छा भाई आपकी कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट स्किल्स हैं, अच्छा कोई ऐसा मिसाल बताओ जिसमें आपको कोई ऐसा प्रॉब्लम आया हो और आपने वहाँ पर लीडरशिप अपनी स्किल्स शो करते हुए एक कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड किया हो। सो इस तरह के बहुत सारे सवाल आते हैं, यू नीड टू प्रिपेयर योरसेल्फ कि आप किस तरह से करोगे। मूविंग फॉरवर्ड प्रोफेशनल स्किल्स, प्रोफेशनल स्किल्स आपकी, अब मिसाल के तौर पे सुभान है, सुभान की प्रोफेशनल स्किल्स क्या है भाई? ओके, सुभान की बहुत सारी प्रोफेशनल स्किल्स हो सकती हैं, कंप्यूटर साइंस का ग्रेड है therefore जावा प्रोग्रामिंग आ गया, वेब डिज़ाइनिंग में आ गया, उसके अलावा ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग हो सकता है, लोगो डिज़ाइनिंग हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें वो
करता है. देयरफॉर जो कंप्यूटर साइंस के लोग होंगे वो अपने प्रोफेशनल स्किल्स बताएंगे, भाई मैं इन इन एरियाज में एक्सपर्ट हूँ, सी प्लस प्लस में प्रोग्रामिंग करता हूँ, इसमें करता हूँ, जावा में करता हूँ, बहुत सारी और भी पता नहीं कौन कौन सी आपकी लैंग्वेजेस होती हैं कंप्यूटर साइंस में. तो वो चीज़ आपने प्रोफेशनल स्किल्स में, हमारे यहाँ क्या चीज़ होगी भाई, इसको डिपार्टमेंटल स्किल्स भी कहा जाता है, प्रोफेशनल स्किल्स भी कहा जाता है. मेरे यहाँ फॉर दोज हु आर डूइंग बीबीए, आपकी प्रोफेशनल स्किल्स क्या होंगी, टीम मैनेजमेंट, ओके, स्ट्रेस मैनेजमेंट, कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट, प्रेजेंटेशन एंड डेमोंस्ट्रेशन स्किल्स, ये आपकी प्रोफेशनल स्किल्स होती हैं. मूविंग फॉरवर्ड, रिलेटिव स्किल्स. रिलेटिव स्किल्स क्या होती हैं, ये वो स्किल्स होती हैं जो आप लिख रहे हैं, इंटरपर्सनल स्किल्स, ये वो वाली स्किल्स होती हैं, इंटरपर्सनल स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी बहुत अच्छी हैं. ओके, यहाँ पे एक और हेडिंग भी बना सकते हो, बहुत अगर सीवी में कुछ भी नहीं है लिखने के लिए, ये सारी चीज़ें आपके पास नहीं है, तो आप क्या करें, क्या करें सर, 14th पॉइंट या 13th पॉइंट पे हम लोग लिख देते हैं हॉबीज कौन सी हैं आपकी. जब कुछ नहीं होता ना सीवी में लिखने के लिए, उस वक्त हम ये लिखते हैं हॉबीज. अगर आपके पास ये सारी चीज़ें हैं तो फिर हॉबीज जो होती हैं ना लेस इंपॉर्टेंट हो जाती हैं. लेस इंपॉर्टेंट क्या होती हैं, अनइम्पॉर्टेंट हैं, लिखना ज़रूरी नहीं होता. उसके बाद आते हैं रेफरेंसेस. रेफरेंसेस होते हैं कि भाई 2 से 3 रेफरेंसेस देने होते हैं, जिस ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई कर रहे हो वहाँ पे आपको कौन जानता है या नहीं जानता है, ओके, या फिर अपने मोहल्ले से या अपनी यूनिवर्सिटी से आपके कुछ एकेडमिक रेफरेंसेस ले लेते हो जो आपकी क्वालिफिकेशन, आपकी डिग्री को या आपकी कॉम्पिटेंसी या स्किल्स को जो है क्या करे, वैलिडेट करे, एक्नॉलेज करे. जनरली आप लोग डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करते हो तो हमारे पास आते हो ना, सर हमें रेफरेंस लेटर चाहिए. तो रेफरेंस लेटर इसीलिए होता है कि हम लोग आपकी स्किल सेट्स को या आपकी डिग्रीज को या आपका जो ओवरऑल जो एकेडमिक प्रोफाइल होता है उसको वैलिडेट करते हैं, एक्नॉलेज करते हैं. सो ये बेसिक चीज़ें होती हैं जो हर सीवी में होनी चाहिए. ओके, मूविंग फॉरवर्ड, अब एक एक चीज़ को ये बेसिकली आपको बताता चलेगा कि क्या करना है. ओके, नेम एंड कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, इसमें क्या क्या चीज़ होती है सीवी के अंदर, क्या चीज़ें किस तरह से मेंशन करनी है. ओके जी, नाम जनरली बोल्ड लेटर में लिखा जाता है, मेन हेडिंग है, तो सीवी शुरुआत. ओके, एक और चीज़ याद रहे, जब आप सीवी बना रहे होते हो ना, सीवी के ऊपर ये करिकुलम विटा है मत लिखा करो, भाई ये मुझे पता है, मैं एचआर प्रोफेशनल हूँ, मेरे पास आपकी सीवी आई है तो मैं जानता हूँ ये डॉक्यूमेंट है, इसको रिज्यूमे भी किस चीज़ को कहते हैं और सीवी किसे कहते हैं. सो ट्राई टू अवॉइड राइटिंग, मतलब ऊपर टॉप पे सेंट्रल जस्टिफाइड लिखा होता है रिज्यूमे या फिर करिकुलम विटा, डोंट राइट इट. ये इससे पता चल जाता है आपकी लेवल क्या है, ठीक है, आपको उसी वक्त आपकी सीवी रिजेक्ट हो जाती है बिकॉज आपकी लेवल ही थर्ड क्लास है. सो डोंट, ये जो हैबिट, ये जो आदत होती है ना, ये वो ही करते हैं जिनका सब स्टैंडर्ड लोग जो होते हैं. आप लोग IPA से पढ़ रहे हो या किसी और यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हो, ट्राई टू अवॉइड अगर इस तरह की कोई हरकत कर रहे हो तो. ओके जी, उसके बाद आते हैं फॉरवर्ड, मूविंग फॉरवर्ड. ऑन द टॉप ऑफ द पेज सबसे पहले आपका नाम आता है, ये 14, 16, 20 तक आप जा सकते हो, आपका नाम इतना बोल्ड लेटर्स में लिखा होना चाहिए. उसके बाद आता है भाई आपकी परमानेंट एड्रेस भी दे सकते हो, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, जिसमें क्या आएगा भाई आपकी करंट एड्रेस, पोस्टल एड्रेस जिसे हम बोलते हैं, जिसपे हम अगर आपको कोई अपॉइंटमेंट लेटर या आपको कोई इंटरव्यू लेटर सेंड कर रहे हैं तो किस एड्रेस पे सेंड करें, आपका फ़ोन नंबर. ओके जी, उसके बाद आता है आपकी ईमेल एड्रेस, अगर ईमेल पे आपको ट्रेस करें तो कौन सी ईमेल होनी चाहिए. ओके जी, यहाँ पे आप दोबारा से आपको सारी चीज़ें बता रहा है कि क्या क्या चीज़ें होंगी. ओके, अपने नेम एंड कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन को कंसाइज रिलेवेंट रखना है, बहुत सारी चीज़ें नहीं बतानी होती हैं. इंक्लूड ओनली योर नेम, ईमेल आईडी एंड कॉन्टैक्ट नंबर. ओके, नंबर लिखने का तरीका क्या होता है, 334. ये 334 क्या है भाई, पहले कोड देंगे, ये 3 डिजिट का जो कोड होता है, 0 ऑब्वियसली 92, जब +92 लगाते हो तो 0 ओमिट हो जाता है. उसके बाद आपका जो बेसिक कोड है, उसके बाद फिर 3 और 4, ये एक फॉर्मेट होता है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, इसको फॉलो करना होता है, इससे याद करना आसान हो जाता है. मूविंग फॉरवर्ड, द पोस्टल एड्रेस. पोस्टल एड्रेस आपकी जो भी है, अगर कराची में रहेंगे तो वहाँ पे फ्लैट्स, बिल्डिंग्स वगैरह मेंशन करनी होती है. नॉर्मली हम लोग जो होते हैं यहाँ पे इंटीरियर सिंध में जो रहते हैं, यहाँ पे हमारा नाम जो है हमारे अबू के नाम से ज़्यादा फेमस होता है, ठीक है जी. सो आपको उस हिसाब से देखना होता है, यहाँ पे फ्लैट नंबर या घर नंबर बहुत कम होते हैं. ओके, उसके बाद अगर ईमेल आईडी दे रहे हो, इफ़ यू आर सबमिटिंग आर सेंडिंग आर राइटिंग योर ईमेल एड्रेस, तो आप याद रहे कोई अच्छा ईमेल एड्रेस लिखना है, इस तरह नहीं लिखना है मसरूर अली अंडरस्कोर फॉर यू,
you. G. Anybody wants to talk? बस तो बदन में अच्छी अच्छा आप बोलो सम तू भी इच्छा तो करेगी वो चल यार बस मानी काम चल यार अलग ओके एनीबॉडी वांट्स टू टॉक सर यू मे कंटिन्यू ओके जी तेज तो नहीं चल रहा शुड आई बी थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता चलूं जी थोड़ा सा आहिस्ता सर ओके जी ओके मूविंग फॉरवर्ड भाई आपकी बात कर रहे थे भाई आप अगर ईमेल एड्रेस लिख रहे हो तो ईमेल एड्रेस किस तरह से लिखनी है ओके प्रोफेशनल ये होता है कि आपका नाम जो होता है बस वही लिखना होता है जनरली आप लोग क्या करते हो कि भाई ईमेल में आपने मिसाल के तौर पे मैं ईमेल बनाता हूँ भाई मसरूर अंडरस्कोर अली फॉर यू ये क्या इनफॉर्मल है ये चीज़ इस तरह नहीं करनी होती है ओके उसके बाद एक और चीज़ होती है कि आप लोग अपनी डेट ऑफ बर्थ वाला जो ईयर होता है वो मेंशन कर देते हो वो भी मना होता है वो भी नहीं करना होता ये भी जो है प्रोफेशनल नहीं कहलाता ट्राई टू वर्क ऑन योर ईमेल जो भी ईमेल बनाए वो अच्छी स्टैंडर्ड फॉर्मल होनी चाहिए कंसाइज होनी चाहिए काफ़ी बड़ी भी नहीं होनी चाहिए जो टाइप करते करते अगले की जान चली जाए उसके बाद आते हैं भाई योर हाइट कलर मैरिटल स्टेटस ये चीज़ें मैंशनड नहीं होती हैं काफ़ी सारे लोग ये एक और चीज़ लिखते हैं बायोडेटा भाई बायोडेटा में आपके अबू का नाम क्या है आपका रिलीजन क्या है इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट फॉर अस वॉट इज़ इम्पॉर्टेंट इज़ यू ठीक है आपके अबू से क्या हमारा लेना देना आप सुन्नी हो या शिया हो इट डजेंट मैटर मतलब ये लिखना भी नहीं होता सी वी में ये इनफॉर्मल गलत होता है ओके एक और चीज़ कॉन्टेक्ट और इन्फॉर्मेशन एड्रेस में हम यहाँ पे मैंने फोटोग्राफ नहीं लिखा ओके जी कुछ लोग कहते हैं कि फोटोग्राफ लगाना चाहिए कुछ लोग कहते हैं नहीं लगाना चाहिए ओके जी अब यहाँ पे देर आर टू स्कूल्स ऑफ थॉट अगर बंदा दिखने में स्मार्ट है तो भले तस्वीर लगा दे अगर दिखने में स्मार्ट नहीं हो तो ट्राई टू इन ऑर्डर टू अवॉइड प्रेजुडाइज एंड बायस्ड ओपिनियन तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग तस्वीरें आपको मना कर देते हैं कि तस्वीर ना लगाओ तो ज़्यादा बेहतर है ओके एक और सवाल आता है सर हम लड़कियां हैं हम लगाएं या ना लगाएं भाई आपकी मर्जी है ठीक है अगर आप थोड़े बहुत लिबरल हो ओपन माइंडेड हो तो आप तस्वीर भले लगाओ कोई मसला नहीं है ठीक है पर अगर आप कंजर्वेटिव हो इफ़ यू डोंट वॉन्ट टू शो योर फेस डोंट डू इट इट डजंट मैटर बट फॉर्मल आपका स्टैंडर्ड ये होता है कि तस्वीर भले लगाएं अगर आप लोग यूरोपियन एनवायरनमेंट में काम करेंगे वेस्टर्न एनवायरनमेंट में सऊदी अरेबिया में दुबई में यूएई में काम करेंगे तो वहाँ पे तस्वीर ज़रूरी इंपॉर्टेंट होती है शो करनी है पर हमारे यहाँ ये चीज़ मतलब तो देयर आर टू स्कूल्स ऑफ थॉट के कुछ कहते हैं लगाओ कुछ कहते हैं नहीं लगाओ बट इन ऑर्डर टू रेसिसिज्म को अवॉइड करने के लिए या फिर जेंडर बायसेस को अवॉइड करने के लिए हम तस्वीर नहीं लगाते हैं पर जो आपके स्मार्ट हैंडसम से हंक बंचे होते हैं वो लगा देते हैं लगाएं भले लगाएं कोई मसला नहीं नो इशू ओके जी नाम लिखने का तरीक़ेकार ओके यहाँ पे देख रहे हैं ये जो आपके जितने भी फॉर्मेट यहाँ पे शो किए हुए हैं ये सारे के सारे क्या हैं एब्सलीट हैं आउटडेटेड हैं ये नहीं लिखने होते इस तरीके से तो बिल्कुल भी नहीं लिखने होते हैं आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं इस तरह से ये सीवीज लिखते रहते हो ये गलत होता है प्रॉपर फॉर्मेट ओके चीज़ें जो भी हैं नाम जो भी आपकी कॉन्टेक्ट इन्फॉर्मेशन है वो बिल्कुल सही है यहाँ पे कोई भी चीज़ मिसिंग नहीं है आपका ओके तारिक हयात साहब हैं पिटारो में पढ़े हैं जाम शोरों में उनका जो भी नंबर है वहाँ का एक्सटेंशन भी दिया हुआ है अपनी ईमेल एड्रेस भी दी हुई है वहाँ पे रहते हैं देयरफॉर करंट मैंने कहा पोस्टल एड्रेस देनी होती है तो वहीं की एड्रेस दी हुई है सो इट्स फाइन अगेन ओके जी अब मिसाल के तौर पे अब सही तरीक़ेकार क्या होता है लेट मी शो यू हियर ओके होप इट्स विजिबल टू यू पीपल ओके मैंने वर्ड फाइल खोली आपको नजर आ रही है नो सर नहीं सर नो सर नो सर नॉट विजिबल वेट अ मिनट लेट मी I guess now it's visible now. Okay, sahi no, sir, paper. It's not visible. It's still not visible.
सही मैंने कहा था कि भाई नाम लिखने का तरीका ये आप मैंने कहा था 15, 16, 17, 20 तक या 20 से थोड़ा बहुत ऊपर जा सकते हो, डिपेंड्स के फॉन्ट आपका किस तरह का टाइप है। कुछ होते हैं जिनकी साइज बहुत बड़ी हो जाती है। अब यहाँ पे मैंने जो किया हुआ है वो है 23, ठीक है। यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे सखर आईबी यूनिवर्सिटी, ओके। यहाँ पे देखें मैंने एक गलती की हुई है, सखर इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, ओके। सखर जो है वो अब जो है इंस्टीट्यूट नहीं है, देयरफॉर मुझे करंट अगर एड्रेस देनी है तो मुझे क्या देनी है, सखर आईबीए यूनिवर्सिटी, सो इट्स नॉट एनी मोर इंस्टीट्यूट। उसके बाद आते हैं भाई आपके करंट, वो घर की एड्रेस भी डाल सकते हो, अगर यहाँ की डाल रहे हो तो यहाँ की भी डाल सकते हो। सीएनआईसी नंबर, ओके जी, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड में आता है तो सीएनआईसी स्टैंडर्ड रहे, इस तरह से आप लिख सकते हो। ईमेल जो भी है आपकी, ओके जी। मोबाइल नंबर मैंने कहा था वो 344 के डिजिट में, तो कोड्स मैंने कॉन्स्टेंट रखे हुए हैं, बाकी आपको जो रिमेनिंग चीज़ें वो इस तरह से मैंशन करनी है, ठीक है जी। ओके, मूविंग टूवर्ड्स अगेन टूवर्ड्स प्रेजेंटेशन। करियर ऑब्जेक्टिव एंड पर्सनल स्टेटमेंट किस तरह से लिखी जाती है, ओके जी। रुको, मैंने कहा ये आपकी वन लाइनर भी हो सकता है, टू लाइनर भी हो सकता है, थ्री लाइनर भी हो सकता है, मैक्सिमम थ्री लाइनर, इससे ज़्यादा ऊपर नहीं जाना होता। ये सख्त मना होता है, क्यों भाई, मेरे पास, मैं अगर इंटरव्यूअर हूँ तो मेरे पास इतना फारिग टाइम थोड़ी है कि बैठ के मैं आपका सारा दिन पूरा ये इतना बड़ा पैराग्राफ पढ़ता रहूँगा। So, किस तरह से लिखना है, यहाँ पे कुछ आपको एग्जांपल्स दिए हुए हैं कि भाई आपको अब जिस पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर रहे होते हो वो कोशिश करें कि वो ऑब्जेक्टिव में इनकॉर्पोरेट किया करें। अगर आप किसी सॉफ्टवेयर कंपनी में अप्लाई कर रहे हो तो किस तरह से अप्लाई करोगे, अ क्रिएटिव पोजीशन वेयर एक्सटेंसिव मार्केटिंग राइटिंग मैनेजमेंट टेक्निकल स्किल्स आर रिक्वायर्ड प्रेफरेबली विद इन डेटा मैनेजमेंट डेटाबेस मैनेजमेंट। सो डेटाबेस मैनेजमेंट की जॉब है तो वहाँ पे उस तरह से आप लिख सकते हो। सेकेंड आपको एग्जाम्पल दोबारा दिया हुआ है कि भाई डिजायर अ पोजीशन इन द ऑफिस मैनेजमेंट, ऑफिस मैनेजमेंट में इस बंदी को या बंदी को जॉब चाहिए, ओके। सेक्रेटरिएट, सेक्रेटरियल और क्लरिकल एरिया, तो बेसिक लो लेवल की जॉब है, जूनियर लेवल की पोजीशन है, क्लरिकल जॉब है, उस चीज़ के लिए अप्लाई कर रहा है तो वहाँ पर उस तरह से लिखना होता है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें आती हैं कि क्या चीज़ बिग नो किस तरह से, क्या चीज़ें किस तरह से लिखना है, क्या नहीं लिखना है। कुछ लोग पोजीशन स्पेसिफिक लिखते हैं, कुछ लोग फील्ड स्पेसिफिक, जिस फील्ड के हो उस फील्ड के हिसाब से आप लोग अपना ऑब्जेक्टिव बनाते हो। पर याद रहे इसमें हमेशा इस तरह से लिखना होता है कि भाई पहले आप नहीं आने चाहिए, द कंपनी कम्स फर्स्ट, कंपनी आपको हायर क्यों करे। तो यहाँ पे देखें किस तरह से लिखा हुआ है, विश टू ज्वाइन इन मेडिसिन कंपनी, ठीक है भाई कर रहे हो, ज्वाइन कर रहे हो, विश भी कर रहे हो, भले ज्वाइन करो, पर हमारे लिए क्या है, हमारा फायदा क्या है, हम आपको क्यों अपनी कंपनी में उठाएं। फार्मास्यूटिकल मार्केट रिसर्च डिपार्टमेंट, ठीक है भाई मिल जाएगा, हमारे पास रिसर्च डिपार्टमेंट भी है, वहाँ पे भी आपको जॉब दे देंगे, पर क्यों दें, व्हाट्स इन इट फॉर अस। मैं अगर कंपनी हूँ तो मैं आपसे सवाल ये पूछूंगा, भाई आपको जॉब चाहिए, क्यों चाहिए, मुझे वो तो बताओ, मेरा फायदा क्या है, कंपनी को फायदा क्या है आपको जॉब दे के। तो पहले कंपनी के बारे में सोचें, ठीक है जी। लॉन्ग टर्म गोल्स इन सीनियर मैनेजमेंट पोजिशन, आपको भाई मैनेजमेंट पोजिशन पे जाना है, अच्छी बात है भले जाएं, पर कंपनी का फायदा क्या है, सो कंपनी कम्स फर्स्ट, आप कंपनी के बारे में लिखेंगे। तो ये किस तरह से हो सकता है, ये दोबारा से मैं उसी फाइल पे ऊपर जा रहा हूँ, ओके जी। यहाँ पे आप ऑब्जेक्टिव लिखा हुआ है, टू बी द बेस्ट कंट्रीब्यूटर फॉर द ऑर्गेनाइजेशन आई वर्क फॉर, जिस कंपनी में काम करूंगा उस कंपनी का बनूंगा क्या, बेस्ट कंट्रीब्यूटर, वहां पे कंट्रीब्यूट करूंगा, दैट मींस कंपनी का फायदा है। वेयर माय नॉलेज स्किल्स एंड एबिलिटीज कैन मोस्ट प्रोडक्टिविटी यूटिलाइज टूवर्ड्स अचीवमेंट, अच्छा मेरी स्किल्स, मेरी नॉलेज, मेरी एबिलिटीज इस्तेमाल कौन करेगा, कंपनी करेगी, किस तरह से करेगी, प्रोडक्टिवली करेगी, उनके लॉन्ग टर्म एंड शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने के लिए। सो मेरे पास स्किल सेट है, मेरे पास नॉलेज भी है, मेरे पास एबिलिटीज भी है, पर यूटिलाइज कौन करेगा, कंपनी करेगी। तो अल्टीमेटली हर एक चीज में मुझे कंपनी को आगे फॉरवर्ड रखना होता है। सो ऑब्जेक्टिव मैंने कहा था थ्री लाइनें या टू लाइनें हो सकती हैं, तो अगेन ये आपकी टू लाइनों का ही है अप्रोक्स, तो इस तरह से आपको लिखना है, ओके जी। मूविंग फॉरवर्ड,
राइट डाउन योर ऑब्जेक्टिव. ओके, नॉर्मली अगर क्लास होती तो मैं आपको ये कह देता कि भाई आप अपना ऑब्जेक्टिव लिखें, तो आपकी ऑब्जेक्टिव देखें किस तरह से लिखते हैं. बट अब सिंस वी आर इन अ वेबिनार सो वी डोंट हैव टाइम. मूविंग फॉरवर्ड बाई एक्सपीरियंस, आपको किस तरह से लिखना है. मैंने थोड़ी देर पहले जब शुरू शुरू में हम लोग शुरू कर रहे थे उस वक्त मैंने आपको बताया था ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको लिखना है. जो रिसेंट जॉब है वो पहले आप लिखेंगे, उसके बाद जो आपने उससे पहले जो जॉब करते थे वो लिखेंगे. ठीक है जी. सो फर्स्ट इंक्लूड ऑल योर वर्क एक्सपीरियंस, इंक्लूड्स फुल टाइम पेड जॉब्स. आपने अगर फुल टाइम जॉब करते हो या कहीं पे पार्ट टाइम करते हो, आप में से काफ़ी सारे लोग आईबीए के अंदर अगर जो पढ़ने वाले हैं वो क्या है फाइवर पे भी काम करते हैं, तो वो चीज़ भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो कि किस तरह के प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करते हो. याद रहे आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं चीटिंग कराने के लिए फाइवर के ऊपर काम करते हैं, वो चीज़ मेंशन नहीं करनी है, क्योंकि अगर इंटरव्यू में अगर आपने से सवाल पूछा गया तो वहाँ पर फंस जाओगे. तो ऐसी चीज़ें मेंशन करना जो आपके फ़ायदे में हो वहाँ पर. ओके, उसके बाद आते हैं भाई लिस्ट मंथ ईयर्स यू हैव वर्क. जितना भी टाइम आपने जिस भी जगह पे जिस एम्प्लॉयर के ऊपर पास आपने काम किया है वो सारी चीज़ें वहाँ पर बतानी होती हैं. ओके, यहाँ पे एक और चीज़ होती है कि भाई आपकी जो चार पांच इंपॉर्टेंट ड्यूटीज़ हैं वो चार पांच ड्यूटीज़ आप बता सकते हो कि सर ये मेरी मेन ड्यूटीज़ थी. ओके, सारी नहीं, क्योंकि जॉब डिस्क्रिप्शन आपको दी जाती है. जॉब डिस्क्रिप्शन आपका 2 पेज या 3 पेज एक डॉक्यूमेंट होता है. अगर आप में से किसी ने एचआर पढ़ा होगा तो उसने ये खुद बनाई भी होगी जॉब डिस्क्रिप्शन. अगर नहीं बनाई है तो ये आप लोग आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगा जब आप इंडस्ट्री में जाएंगे तो. ओके, लिस्ट द मोस्ट इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड सक्सेसेस. आपकी कुछ अचीवमेंट्स आपने उस जॉब के दौरान अचीव किया है तो वो भी बता दें, कुछ सक्सेसेस. आपकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी मैंशन कर सकते हैं. ओके, अचीवमेंट्स बता सकते हैं. ओके, सो हियर इज आपका किस तरह से लग सकता है ये चीज़, किस तरह से लगनी चाहिए सीवी के अंदर. ओके जी, अल हबीब बैंक में इस बंदे ने काम किया है, 2007 में काम किया है. सो पहले कंपनी का नाम और ईयर बताया, कहाँ पे किस एरिया में, तो कराची में काम किया है. काम क्या था, जॉब की पोजीशन कौन सी थी, रिलेशनशिप ऑफिसर था. अच्छा, उसमें क्या क्या मेन उसकी ड्यूटीज थी, वो 3 ड्यूटीज इसने मैंशन की हुई. इसी तरह बैंकिंग का बंदा है, 2006 ओके 7 से पहले स्टैंड चार्टर्ड में काम बंदा करता था, कराची में ही था. क्या था, डायरेक्ट सेल्स रिप्रेजेंटेटिव था, या उससे पहले कहाँ पे काम करता था, 2005 में. सो इस तरह से आप ये चल सकते हैं. लाकना का बंदा है भाई, सेल्स प्रमोशन. प्लीज सर, बेग योर पार्डन. ओके जी, फिर आते हैं एजुकेशन. ओके, मैंने आपको याद दिला दूं कि थोड़ी देर पहले जब मैं आपको कंटेंट्स बता रहा था, एलिमेंट्स बता रहा था, तो मैंने आपको कहा था कि भाई अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो पहले आपका एजुकेशन आएगा, उसके बाद एक्सपीरियंस आएगा. एक और चीज़ है, एक्सपीरियंस जब मैं बात करता हूँ तो ये प्रोफेशनल जॉब वाला एक्सपीरियंस कहता हूँ. अगर आप कहते हैं सर एक्सपीरियंस तो हमारे पास तो है ना, सोसाइटीज़ में जो काम करते हैं या जो ये जो वेबिनार हम लोग ETS प्लेटफॉर्म पर बना रहे हैं तो ये भी एक्सपीरियंस है. ओके, ये एक्सपीरियंस है बट इसकी इंपॉर्टेंस इतनी ज़्यादा नहीं है. देयरफॉर एट द मोमेंट आपकी यूनिवर्सिटी डिग्री की ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किस यूनिवर्सिटी का नाम जो है आपके साथ एफिलेटेड है वो इम्पॉर्टेंट है. देयरफॉर एजुकेशन यूजुअली मीन्स पोस्ट सेकेंडरी, आपकी जो भी BBA है, MBA है, MS है, MPhil है, वॉट एवर योर एजुकेशन इज, आप लोग वो मैंशन कर सकते हो. इफ़ यू आर जस्ट स्टार्टिंग कॉलेज, आपने अभी शुरुआत की है कॉलेज या यूनिवर्सिटी ज्वाइन की है, तो वो चीज़ भी आप लोग लिख सकते हो. पर वहाँ पर आपको मैंशन करना होता है कि भाई इट्स स्टिल कंटिन्यू, वो डिग्रीज आप लोग इस तरह, सॉरी. फिर आपको क्या करना है, लिस्ट द फॉलोइंग थिंग, डिग्रीज मंथ एंड ईयर ऑब्टेंड और एक्सपेक्टेड, कितने टाइम में आपको ये डिग्री मिल जाएगी. ब्रीफ, अगर समरी कुछ बनाना चाहो, कुछ कोर्सेज बताना चाहो तो वो भी बता सकते हो कि ये बिकॉज आपकी CV में एजुकेशन जो फ्रेशर्स होंगे उनकी CV में इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं होती हैं. ठीक है, मूविंग फॉरवर्ड. सो इट्स हाउ ये बता रहा है, दिखा रहा है कि भाई आपने MA इन इकोनॉमिक्स किया हुआ है, कब किया है, 2003 टू 2005 किया है, कहाँ से किया है, खैरपुर यूनिवर्सिटी सेकंड डिवीजन में है. ओके, आपके मेन कोर्सेज कौन कौन से जिसमें आपकी एक्सपर्टीज हो, याद रहे, क्योंकि एनी सब्जेक्ट में से फिर सवाल भी पूछे जाएंगे. सो इस बंदे ने मार्केटिंग इकोनॉमिक्स और इकोनॉमिक्स ऑफ पब्लिक फाइनेंस लिखा हुआ है, तो ये बंदा अगर इसको कोर्सेज का पता होगा तो डिफेंड कर जाएगा, अगर नहीं होगा तो फंस जाएगा. ठीक है, तो याद रहे वो चीज़ें CV में लिखनी होती हैं जो जिस पे आपकी कमांड हो, ग्रिप हो, जिसको आप इंटरव्यू के दौरान डिफेंड कर सकें. मूविंग फॉरवर्ड, स्किल्स. ओके, अब यहाँ
यहाँ पे एक और चीज आता है कि आप में से काफी सारे लोगों की मैंने सीवीज देखी हैं, कुछ इस तरह से नजर आती हैं। जस्ट अ मिनट। ओके, आप लोग टेबल बना लेते हो इस तरह से। ओके, ये टेबल्स आपकी जो हैं, आजकल सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं काफी सारे, तो ऑनलाइन आप लोग कभी कभार अप्लाई करते हो रोजीपीके पे, monster.com पे, mustaqbil.com पे, बहुत सारे आपके जॉब पोर्टल्स हैं जहाँ पे आप जॉब्स के लिए अप्लाई करते हो। आपकी सीवी में अगर इस तरह का कोई टेबल बनी हुई है तो याद रहे कि जब कंप्यूटर इन टेबल्स को रीड करता है तो इनको सिर्फ एज एन ऑब्जेक्ट रीड करता है। ऑब्जेक्ट का मतलब क्या है कि अब देखें यहाँ पे मैं इस चीज़ को, टेबल को सिलेक्ट करूँगा तो पूरी टेबल सिलेक्ट हो गई, और अगर इसको डिलीट प्रेस करूँगा तो पूरी डेटा गुम। तो एज एन ऑब्जेक्ट इसको रीड कर रहा होता है। आपको याद रखना है कि सीवी के अंदर कभी भी इस तरह से टेबल डिज़ाइन नहीं करनी होती है। एक और चीज़, अगर आप लोग ये टेबल बनाते हो तो ये तीन लाइनों में पूरी कहानी खत्म हो गई। इसको और ज्यादा स्टैंडर्ड तरीके से लिखा जा सकता है। अगर आपकी सीवी में लिखने के लिए कुछ भी नहीं है, आपको सीवी थोड़ी सी बड़ी बनानी है ताकि खूबसूरत सी लगे, स्मार्ट सी लगे, तो इसको लिखने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। ओके जी, अब यहाँ पे एक और चीज़ है, ये जो शॉर्ट फॉर्म्स हैं ये नहीं लिखना होता। यहाँ BBA जो मैंने लिखा हुआ है, बैचलर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन पूरा लिखना है, ठीक है। मैं यहाँ पे इंटर और मैट्रिक भी लिख सकता था पर नहीं लिखा। ओके, कुछ लोग SSC या HSC लिख देते हैं, ये भी गलत होता है। तो आपको पूरा फुल फॉर्म लिखना होता है। ओके, अब आते हैं इन तीन चीज़ों को किस तरह से लिखा जा सकता है, लिखने का तरीका क्या, आपको ये यहाँ पे ऑलरेडी बता रहा था। दिस इज़ हाउ यू कैन राइट। या फिर अगर उसी सेम फॉर्मेट में हम लोग चलें तो उसी सेम चीज़ को आप इस तरह से भी लिख सकते हैं। यहाँ पे तो कंसाइज है। और एक और चीज़, यहाँ पे देखें ये मेरी CV है। सो यहाँ पे मैंने जो है अपनी MPhil लिखी हुई है और MBA लिखी हुई है। नीचे वाले डिग्रीज मैंने नहीं लिखी हैं बिकॉज अल्टीमेटली इट्स अंडरस्टूड कि भाई मैं MBA MPhil तक ऐसे तो नहीं पहुँचा होगा। तो ऑब्वियसली मैंने बैचलर्स भी की होगी, मैंने बैचलर्स भी किया होगा, तो इट्स अंडरस्टूड। पर आपकी लेवल पे क्या होगा, आप लोग बैचलर्स लेवल पे हैं या मास्टर्स लेवल पे, अभी MA वगैरह कुछ कर रहे होंगे, तो आपको मैट्रिक, इंटरमीडिएट, बैचलर्स और मास्टर्स तक आना है, वो लिखना होगा। तो आप लोग इसको इस तरह से लिख सकते हो, थोड़ा सा डिसेंट और स्मार्ट लगेगा। मूविंग फॉरवर्ड, वी आर ऑलमोस्ट एट टू कम्प्लीट इट। ओके जी, स्किल्स, कंप्यूटर स्किल्स को इस तरह से लिख सकते हो, क्या क्या चीज़ें हैं उसमें, बहुत सारी चीज़ें आप लोग बता सकते हो, कौन कौन सी लैंग्वेजेस आती हैं, लीडरशिप स्किल्स कौन सी आती हैं, एक्टिविटीज़, अगर कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ करते हो तो वो भी चीज़ मेंशन करते हैं, यूनिवर्सिटी कॉन्फ्रेंसेस, कहीं पे वॉलंटियर तौर पे काम किया है किसी सोसाइटी में, वो चीज़ भी आप लोग मेंशन कर सकते हो। ओके, रेफरेंसेस मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था किस तरह से लिख सकते हैं, कौन से होते हैं, आपके एक अकेडमिक होता है, यूनिवर्सिटी से किसी प्रोफेशनल बंदे का ले लो या बाहर इंडस्ट्री का कोई प्रोफेशनल बंदा है, वहाँ से आप लोग उसको रिक्वेस्ट कर सकते हो कि वो आपको नाम, एड्रेस वगैरह दे देगा, ठीक है। एंड दिस इज़ हाउ आर टुडेज वर्कशॉप एंड वेबिनार एंड्स हियर। थैंक यू वेरी मच, सो नाइस ऑफ यू। सो इफ यू गाइस हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क मी। थैंक यू सो मच सर। सो आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस सर उसामा अब्दुल रहमान, ही इज आल्सो हियर एंड ही इज इंग्लिश फैकल्टी एट सकर आईबी यूनिवर्सिटी। सर वी वेलकम यू। Thank you very much, Subhan. Jazakallah. Assalamu alaikum to everyone. Sir Masroor, it's a wonderful initiative from your side. I was listening. Thank you, so nice of you. And just a minute, I forgot something to actually show them. I had something to show them, if you pardon me. Okay, can please. I? Yes, okay, please. So here is the browser. Okay, if any one of you want to write or design your CV, so this is the website dayjob.com, ठीक है। इसमें से काफ़ी सारे आपको टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, आप लोग यहाँ पे सिर्फ जाना है और यहाँ से CVs के टेम्पलेट्स आपको डाउनलोड करना है, फ्री हैं, कोई कॉस्ट नहीं है, सिर्फ आपको करना क्या है, यूज़र अकाउंट सिर्फ बनाना है, ईमेल एड्रेस और नाम वगैरह, ठीक है। आप कोई भी जो भी चीज़ आपको पसंद आती है उसके ऊपर सिर्फ क्लिक करना है। अब मिसाल के तौर पर मुझे ये चीज़ पसंद है। डाउनलोड, हियर वी गो, ये डाउनलोड हो गया। ओके, ये यहां पे आ गया।
Okay, here you go. Just enable and start designing your profiles. It's more easy for you people. Therefore, you can design more professional CVs. Okay, यहाँ पे आप अगर इस वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं. सिर्फ ये चीज नहीं है, ये तो है फ्री क्लासिक फॉर्मेट्स. इसके अंदर अगर आप मॉडर्न में भी आ जाएंगे तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे. मॉडर्न आपको सीवीज किस तरह से बनाई जा सकती हैं वो भी बताएगा. ओके, मॉडर्न सीवीज, क्लासिक सीवीज में तो इधर पहले जहाँ पे खड़ा हुआ था वो क्लासिक सीवीज थी. उसके बाद आपके एंट्री लेवल सीवीज अगर आपको चाहिए तो यहाँ पे सिंपली आपको आना है, व्यू करना है एंड यू आर गुड टू गो. वेरी नाइस. सर उसामा, अगर आप कुछ बताना चाहें हमारे अटेंडीज को तो. नहीं, मैं बताना कुछ भी नहीं चाह रहा. वो तो सर ने माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से बता दिया. मैं सुन रहा था सर मुसलसल आपको. और ये सीवी एक ऐसी अजीब चीज है जो बड़े बड़े प्रोफेशनल्स को भी बनानी नहीं आती. पर जैसे ही मुझे पता चला कि आप ये वेबिनार करा रहे हैं, आई इनवाइटेड ऑल माय स्टूडेंट्स टू जॉइन दिस बिकॉज वी हैव बीन लर्निंग बिजनेस कम्युनिकेशन. और आपने बहुत अच्छा समझाया है. आपसे एक रिक्वेस्ट है सर कि आप एक सीवी का टेम्पलेट जैसे आप अभी दिखा रहे थे इनको, अब शायद आप अपनी सीवी का टेम्पलेट दिखा रहे थे, वो आप वाया ईमेल शेयर कर दें. श्योर, नो प्रॉब्लम सर, नो प्रॉब्लम, ये शेयर कर देंगे, नॉट एन इशू. बट यू हैव डिस्क्राइब्ड इट सो वेल इन योर वेरी ओन स्टाइल और बड़ा मजा आया मुझे. थैंक यू सर, थैंक यू. अब इसमें सर एक और चीज, आजकल जो है सीवी सिर्फ पेपर पे नहीं आ रही है, वीडियो सीवीज का भी कॉन्सेप्ट आ गया है कि आप लोग वीडियो खुद बना सकते हैं, वीडियो प्रोफाइलिंग. मेरा ख्याल है वो भी लास्ट ईयर आपने करवाया है, बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है वो भी. वो एक्चुअली बीबी एड आजकल उन्हीं को पढ़ा रहा हूँ, तो उनको उस वक्त तो उनको बहुत गुस्सा आ रहा था कि सर ये हमारी जिंदगी आपने हराम कर दिए. बट नाउ दे आर एक्चुअली सेइंग कि सर आपने उस वक्त तो बुरा लग रहा था, बट नाउ हमें बहुत सारी तारीफें मिल रही हैं. yes, मुझे यार तो ऐसे ही होता है. तो आज की वैसे Sir, if you can share CV template and these slides in the content of this meeting, so it would be better, I guess. Okay, I would love to. Okay, I will be sharing these templates on this the WhatsApp group in a while. Will it be go okay? As well as I will be sending the email as to these students as well. Yeah, sure. Thank you, sir. Thank you. So nice of you. Any questions for the audience? सर ये पीडीएफ फाइल मिल सकता है हमें? जी मिल जाएगा, नो प्रॉब्लम, आई विल बी शेयरिंग विद यू पीपल. थैंक यू सर. थैंक यू, सो नाइस ऑफ यू सर. वी विल शेयर द स्लाइड्स, सीवी टेम्पलेट एंड द रिकॉर्डिंग ऑफ द सेशन वाया ईमेल. द गाइस प्रोवाइडेड द ईमेल एड्रेसेस वी हैव, सो वो हम शेयर कर देंगे आप लोगों के साथ ईमेल के थ्रू. एनी अदर क्वेश्चन इफ एनीवन हैव? मेरा क्वेश्चन है सर मसरूर सीवी राइटिंग से रिलेटेड. श्योर प्लीज सर. ये आप ऑब्जेक्टिव का बता रहे थे और आपने बताया कि ऑब्जेक्टिव कैसे लिखना चाहिए, वो तो उसकी टेक्निकलिटी अपनी जगह. मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि कुछ लोग ये कहते हैं कि यार क्या जरूरत है ये ऑब्जेक्टिव, इतना स्टीरियोटिपिकल ऑब्जेक्टिव लिखने की, बातें तो घुमा फिरा के वही होती है ना, तो क्या ये लाजिम है कि लिखें? सीवी की रिक्वायरमेंट होती है, अगर आप लोग अभी ये जो मैंने टेम्पलेट्स डाउनलोड किए यहाँ पे भी देखें ना, वहीं पे लिखा होता है ये रिक्वायरमेंट है आपको देनी है. बिकॉज हम लोग इसमें आप ही की यही देख रहे हैं कि कम्युनिकेशन राइटिंग स्किल्स बंदे की किस तरह के हैं, खुद को किस तरह से वो रिप्रेजेंट कर रहा है इन द इंटरव्यू. इट्स नेसेसरी. ओके सर, तव्हां चयो त यंगस्टर जी हाणे मां सीवी थो ॾिसां त हिकिड़ी पेज में ई ख़तम थी थी वञे. जी जी बिल्कुलु सही सर. जंहिंखे एक्सपीरियंस न हुजे पोइ उहो छा करे? थोरी देरि पहिरियां मां तव्हांखे ॻाल्हियूं ॿुधायूं. ओके, एजुकेशन जेकॾहिं तव्हां वटि एजुकेशन कोर्सिस प्रोजेक्ट्स वग़ैरह तव्हां कंदा आहियो सर, जेके थींदी आहे एजुकेशन जेको तव्हां पंहिंजी सीवी में लिखियो. आई बी ए के ग्रेजुएट हैं या बाहर से कोई क्वालिफिकेशन आप कर रहे हैं? बाहर के बंदे, एक्सटर्नल हैं? बाहर का बंदा हूं सर. जी, सो नॉर्मली ये होता है कि भाई आप में से काफ़ी सारे लोगों की हम लोग सीवी, नॉर्मली हमारे स्टूडेंट अक्सर आई बी ए के जो होते हैं ना, उनकी भी सीवी जब आती है तो वो खाली खाली लगती है.
तो नॉर्मली क्लास सेटिंग्स में तो हम लोग उन्हें बता देते हैं कि भाई एजुकेशन लिखना तरीक़ेकार क्या है, उसमें दो तीन लाइनें किस तरह से आप कंज्यूम कर सकते हो, या कोई डिप्लोमा अगर आपने कुछ किया हुआ है तो वो भी आप लोग इस तरह से लिख सकते हो, उसमें भी आपका यही है कि आराम से आपकी थोड़ी सी भी भरी भरी लगेगी उसमें। फिर दोबारा से एक मिनट में आ जाता हूँ इसी टेम्पलेट के ऊपर। Is that visible? Yes, sir, it's visible. Okay, जी, यहाँ पे ये जो चीजें आ जाती है ना, रिलेटिव एंड इंटरेस्ट, इसके भी तीन चार लाइनें आपकी तो भर जाएंगी आराम से, मतलब ये भी आपकी एडिशन हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपने कोई कंप्यूटर कोर्स किया हुआ है तो नॉर्मली आपके स्टूडेंट्स क्या लिखते हैं, सर्टिफिकेट इन आईटी और डिप्लोमा इन आईटी। अच्छा ठीक है भाई, डिप्लोमा इन आईटी आपके पास है या सर्टिफिकेट इन आईटी है, तो आपकी सीवी खाली है, तो आप किस तरह से एक लाइन के बजाय अब आप एक एक चीज के बारे में लिखेंगे, भाई प्रोफिशिएंट यूजर ऑफ एमएस माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एमएस मत लिखिएगा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड लिखिएगा। ओके जी, एक्सलेंट स्किल विथ दिस एंड दिस, इसमें आप एक और चीज भी लिख सकते हो, लैंग्वेज, अगर आपका कोई भाई कौन कौन सी लैंग्वेज आती है, इंग्लिश आती है, सिंधी आती है, उसमें प्रोफिशिएंसी लेवल आपकी क्या है, गुड बेटर बेस्ट, राइटिंग किस तरह की है, ओवरऑल आपकी स्किल किस तरह की है, तो इससे क्या होगा, सीवी आपकी थोड़ी बहुत भर जाएगी और खूबसूरत सी भी नज़र आएगी। ठीक है जी, आई होप आई आंसर योर क्वेश्चन। अदर क्वेश्चन? नो मोर क्वेश्चंस सर, मेरे को मेरा क्वेश्चन है सर। हुकुम। सर ये जरूरी तो ना है सर, जेकर इंसान सीवी ठायो प्रोफेशनल सीवी जॉब ला वगैरह, तो वो सर विद इन द वन पेज हो जाए? नो, इट्स नॉट नेसेसरी। नो नो नो, एब्सोल्युटली नॉट। ओके जी, रिज्यूमे नॉर्मली हम लोग कंसीडर करते हैं कि वन पेजर हो, पर ये जरूरी बिल्कुल नहीं है। याद रहे मैंने कहा था रिज्यूमे जो होता है वो फ्रेशर्स के लिए होता है, जो न्यू बंदे हैं तो उनके लिए। थोड़ी देर पहले जो बंदे ने जिसने सवाल पूछा कि सर हमारी सीवी में कुछ होता ही नहीं लिखने के लिए, तो ऑब्वियसली एक वन पेजर भी एक बहुत बड़ा अजाब होता है उनके लिए, पर जिनके पास ज़्यादा लिखने के लिए शेयर करने के लिए होता है तो आराम से लिख सकते हैं। ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है कि भाई रिज्यूम में सिर्फ वन पेज का, ये टू पेज का भी हो सकता है। सर जेकर असां वधीक लिखूं था, जीअं तव्हां ॻाल्हि कई त इंटरव्यू ॾिसंदो सर, ॾियो असांजी डिटेल त न पढ़ंदो न सर, त काफ़ी लेंदी माना लिखियो आहे पंहिंजे बारे में। यादि रहे टू पेजर जो होता है न, उहो काफ़ी ज़्यादा लेंदी नहीं होता, क्योंकि मैं एज एन एच आर प्रोफेशनल आपसे कह रहा हूँ, ठीक है, हमारे पास काफ़ी सारी सी वीज आती हैं नॉर्मली। ठीक है, सी वी आप जैसे आपने मेरी सी वी, आई डोंट नो यहाँ पे है या नहीं है, मुझे ढूंढनी पड़ेगी। सर आई हैव अ क्वेश्चन। यस जी जी सर, रिज्यूम राइटिंग और सीवी का थोड़ा बता दें, कम से कम कितने कितने पेजेस की होनी चाहिए सीवी और रिज्यूम राइटिंग? रिज्यूम में आपकी वन पेजर हो सकती है, टू पेजर भी हो सकती है, पर सीवी जो होती है 50 पेज तक जा सकती है आपकी, ये काफी बड़ी लेंथ होती है। अच्छा सर, जैसे कि आपने कहा कि जो सेशन हम अटेंड करते हैं वर्कशॉप, उनका भी हम लगा सकते हैं, तो सर वो तो लेंदी हो जाएगी, क्योंकि सर मेरे हिसाब से मैं एक वीक में तकरीबन 10-15 सेशन या वर्कशॉप ज्वाइन करता हूं जिनके सर्टिफिकेट्स भी अवेलेबल हैं, वो सारे लगा सकता हूं मैं सीवी में? आपके पास बहुत ज़्यादा होता है ना, उसमें हम लोग देखते हैं सबसे ज़्यादा क्वालिटी चीज़ कौन सी है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी चीज़ है जिसका आजकल ट्रेंड है, वो चीज़ आप मेंशन करते हो। अच्छा, किस यूनिवर्सिटी से किया, किस इदारे से किया, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर करता है। नॉर्मली हम हल्के फुल्के किसी वर्कशॉप को इंक्लूड नहीं करते हैं अपनी सीवी में, बिकॉज वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हर एक चीज़ लिखना सीवी में ज़रूरी नहीं होता, ये लिखना ज़रूरी होता है। ऑनलाइन सेशन होते हैं तो मैं अटेंड करता हूं, इंटरनेशनल ऑनलाइन सेशन, वो लिख सकते हैं आप लोग। डिपेंड करता है कि इंटरनेशनल भी दोबारा ऑक्सफोर्ड से कर रहे हो, कैम्ब्रिज से कर रहे हो, किस एरिया से, कोर्सेरा से कर रहे हो, कोर्सेरा में भी 50 तरह के थर्ड क्लास भी बहुत सारे लोग होते हैं, ऐसे कोर्सेज होते हैं जो हम लोग रेकमेंड करते हैं, तो अगर MIT से कर रहे हो तो वो मेंशन कर दें जो इम्पोर्टेंट। सर इंडिया का एक प्लेटफॉर्म है इंस्टीट्यूट ऑफ ग्लोबल प्रोफेशनल्स, जहाँ पे पूरी वर्ल्ड के ट्रेनर है, मतलब पूरी दुनिया के ट्रेनर है, कोई इंग्लैंड से, कोई बर्तानिया मतलब ऑस्ट्रेलिया से, कोई कनाडा से, तकरीबन हर कंट्री से ट्रेनर है, वो सेशन करवाते हैं ऑनलाइन, दो घंटे का तकरीबन होता है। ठीक। तो आप उसमें देखें जो चीज़ इम्पोर्ट, एक और चीज़ होती है, हर एक हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें सीखते हैं, पर
हर एक चीज देखें, जिस जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उस जॉब से रिलेटेड रिलेवेंट चीज कौन सी है, वो चीज आप उस सीवी में ऐड करेंगे। अब मिसाल के तौर पे आप लोग अगर लेक्चरर के लिए पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके मुख्तलिफ डिप्लोमा हम लोग कर लेते हैं, अब वो लेक्चरर की पोजीशन के लिए रिकमेंडेड नहीं होते हैं कि ये हो या ना हो। लेक्चरर की पोजीशन के लिए रिक्वायरमेंट क्या है भाई, एमएस हो, एमफिल हो, रिसर्च पब्लिकेशंस हो, कम्युनिकेशन स्किल्स पे अगर प्रेजेंटेशन पे कोई डिप्लोमा या कोई कोर्स किया हुआ है तो वो मेंशन कर दें, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। बाकी ये जो दूसरे हम लोग 100 तरह के सर्टिफिकेट्स लेते हैं, हर एक चीज़ उस जॉब की रिक्वायरमेंट क्या है, जॉब एडवर्टीजमेंट में क्या क्या चीज़ें लिखी हुई हैं, उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो चीज़ें आप सीवी में ऐड करेंगे। प्लस एक और चीज़ होती है, okay, sir, okay. आप में से काफ़ी सारे लोग जो सीवी डिज़ाइन करते हो ना, एक जनरल टेम्पलेट बना लो जो हर जॉब पे अप्लाई हो। हम लोग रेकमेंड ये करते हैं कि भाई जिस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो उस जॉब के स्पेसिफिकली डिज़ाइन करें सीवी को। बार बार ऑब्जेक्टिव भी आप चेंज कर सकते हो, स्किल सेट भी अंदर चेंज कर सकते हो अगर आपकी सीवी बहुत बड़ी है तो। एनी अदर क्वेश्चन? ओके सर, थैंक यू। थैंक यू, हम जहाँ पे अप्लाई कर रहे होते हैं, लाइक इफ यू आर अप्लाइंग इन कराची, तो हमारी जो रेजिडेंस है वो अगर कराची की है तो उसका ज्यादा इम्पेक्ट पड़ता है सीवी में। सो आई वुड सजेस्ट कि आप जहाँ भी अप्लाई कर रहे हो तो कोशिश करें कि रेजिडेंस वहाँ की मेंशन किया करें, सो इट विल हेल्प यू इन शॉर्ट लिस्टिंग। ओके, बिल्कुल सही, मान ने बिल्कुल सही किया कि जहाँ पे भी आप अप्लाई कर रहे हो, मिसाल के तौर पे अगर लाहौर में अप्लाई कर रहे हो, ट्राई टू फाइंड आउट कोई कोई दोस्त यार आपका लाहौर में काम करता है तो उसकी एड्रेस वहाँ पे सबमिट कर दें, उसमें आपको प्रेफरेंस मिलेगी कि भाई बंदा लोकल है, यहाँ का रेजिडेंट है। अगर आप वहाँ पे मेंशन करोगे भाई सखर में इलाका नाम है, कश्मीर में रहते हो, तो फिर वो क्वेश्चन मार्क आ जाता है, वो कहते हैं यार ये बंदा घूमता फिरता रहेगा, रोज रोज घर आएगा जाएगा, हमारे लिए क्या मसला क्रिएट करेगा, तो वो चांसेस वहाँ पे आपके जॉब के या इंटरव्यू के शॉर्टलिस्ट होने के भी कम हो जाते हैं। सुभान, हमारे एक स्टूडेंट का एक क्वेश्चन है, ये सुने आप इनसे। जी जी सर, श्योर। राधा पापा जी, कुछ सवाल कोई पूछ रहा था। ओके, हमारी स्टूडेंट है, वो कुछ पूछना चाह रही है आपसे, पूछो बेटा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी बेटे जान। सर कैन यू टेल के व्हाई एग्जैक्टली जो हमारी सीवी है वो इतनी शॉर्ट क्यों होती है, कोई इसके स्पेसिफिक रीजंस कि वो सिर्फ जॉब स्पेसिफिक होती है तभी? रेज्यूमे, नॉट सीवी। सॉरी रेज्यूमे, यस। ओके जी बेटे जान, आप ये जो नॉर्मली होता है ना, आपको चीजें पता नहीं होती कि सीवी के अंदर लिखना क्या है क्या नहीं लिखना है, तो आपके पास लिमिटेड नंबर होता है। अब जैसे मैंने यहाँ पे आपको 10 से 14 15 तक आपको डिफरेंट हेडिंग्स दी हैं, अब उस हेडिंग्स के नीचे लिखना क्या है, अब आपको कोर्सेज आपने अटेंड किए हुए हैं, कोई प्रोजेक्ट आपने कोई किया हुआ है। अब जैसे मैंने लास्ट ईयर HRM की क्लास वाले स्टूडेंट्स को मैंने वीडियो सीवीज बनवाई थी, ठीक है, वो भी मेरे ख्याल में यहाँ पे पड़ी होंगी। इफ़ यू वांट मी सुभान, मैंने आपको कहा था ये डाउनलोड कर लीजिएगा, कर ली थी? यस सर, वो हम ईमेल कर देंगे सबको, वो मेरे पास है। चलें जी, ओके। अगर फॉर यू पीपल, यहाँ पे मेरे पास मैंने पेज खोल दिया था, ओके, दिस वाज द प्रोजेक्ट। काफ़ी सारे मतलब स्टूडेंट्स के प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे अपलोडेड हैं, ये हमारा पेज है HR एग्जीक्यूटिव सक्कर IB यूनिवर्सिटी का क्लब होता है जिसमें HR कि जो स्टूडेंट्स होते हैं अपना काम जो है यहाँ पे, ये सीवीज इन लोगों ने बनाई हैं काफी अच्छी सी। I don't know, आपको आवाज आ रही है सीवीज की? Yes, sir. Okay, for you, मैं ये थोड़ा सा दिखा देता हूँ वीडियो सीवी क्या होता है। सर इसके वॉइस का इशू है, शायद नहीं आ रहा, तो हम इसको सेंड कर देंगे ईमेल के साथ, आई गेस। ये भी सही है, ठीक है, ओके।
इसको यहाँ पे स्किप करते हैं। तो अगर आपको सीवी वीडियो सीवी बनानी है तो वो भी आप बना सकते हो, तो काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती हैं। सीवी डिज़ाइन करना इट्स एन आर्ट, ठीक है। आहिस्ता आहिस्ता जब आप बनाना शुरू करेंगे तो चीज़ें पता चली जाएंगी, प्लस जब टेम्पलेट्स मिलेंगे उन टेम्पलेट्स में आपको पता लगता है कि हेडिंग्स कौन सी हैं, उन हेडिंग्स के नीचे फिर लिखना होता है, दैट्स इट। तब जाके सीवी आपकी आराम से बड़ी बन जाती है, इट्स नॉट एन इशू। Thank I hope you, you got that. Sir, Thank you. Yes, sir. So one more thing. Sir, can you tell me ke CV ki correct pronunciation kya hai? How to pronounce it correctly? Yahan pe ye bahut sare log kehte hain curriculum vitae, vitae, bahut sare log matlab depends. कि एक्चुअल आपको फोनेटिक्स जानना है तो फिर आप गूगल पे जाएं, वहाँ पे करिकुलम बिटा है लिखते हैं, वो आपको एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन बता देगा भाई किस तरह से आप उसको कर सकते हो, सीवी का फुल फॉर्म क्या है, किस उसकी प्रोनाउंसिएशन क्या है। वरना मैं तो बता ही दूंगा मुंह चढ़ा के सीवी बिटा है वाईटी कुछ इस तरह से लिख देते हैं, तो इट्स नॉट इम्पोर्टेंट हियर। इम्पोर्टेंट इज कि सीवी डिजाइन करना आपको आना चाहिए, ना किस तरह है। हम लोग फनेटिक्स की या इंग्लिश की क्लास में नहीं बैठे हुए हैं, हम लोग यहाँ पे जॉब हंटिंग के लिए आए हुए हैं, ठीक है जी। ओके, मूविंग फॉरवर्ड, एनीबॉडी एल्स? नो मोर क्यूरीज। आई थिंक सर वी There won't be more queries. So thank you so much, sir. We have now come to know your secret of success, and secret of success you have now just preached what you have practiced. I assure you that we would follow in your footsteps to reach the stars. On behalf of all the participants and our entire organizing body, we would like to thank you, sir, most humbly for joining us today and giving us your time. It was an honor for us. Thank you so much, sir. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Thank you so much. Thank you. Allah Hafiz.